नमस्कार, स्वागत है आपका बॉम्बे ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन बीबीसी हिंदी न्यूज में। बच्चों को खांसी की दवा देने पर केंद्र सरकार सख्त। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को नई गाइडलाइंस जारी की हैं। दिल्ली से आई इस अहम जानकारी के अनुसार मंत्रालय ने चेतावनी दी है कि कफ सिरप बच्चों को बहुत सोच समझकर और केवल जरूरत पड़ने पर ही दी जाए। एडवाइजरी में राज्यों से कहा गया है कि डॉक्टर और माता पिता दोनों ही बिना विशेषज्ञ की सलाह के बच्चों को खांसी की दवा ना दें, क्योंकि इसके दुष्प्रभाव गंभीर हो सकते हैं। मंत्रालय का कहना है कि कई मामलों में बच्चों पर कफ सिरप ने नुकसान दिए थे, इसलिए अब इस पर सख्त निगरानी रखी जाएगी। यानी अब बच्चों को खांसी की दवा देने से पहले 2 बार सोचिए, डॉक्टर की सलाह जरूरी है।